On behalf of PM Sri School Jawahar Navodaya Vidyalaya Varna and my students, I welcome you wholeheartedly, madam, to our school. Actually, since so many days, these students were requesting me to have interaction with you when I told that I was with you there in Manali for the adventures course. And twice we had interaction also, madam, before this. And it's a very great pleasure and the opportunity for our students to have interaction with you, madam. So once again, welcome. And let me tell you within a few seconds that some of the students here we have from Haryana, Sonipat, and they are sitting just in front of the madam. These students are Haryana students. 23 students we have from Sonipat. It is the our migration policy. Our students goes to Haryana and Haryana students come to here for class 9 only for 1 year. Now if they have any questions they can ask, but I wish that you please start interaction with our students, madam. Please. You are from Sonipat? Yes, ma'am. You are from Sonipat? Yes, ma'am. This is school in Sonipat or what? This is Vardha school actually. 23 students are from Sonipat, Haryana. Okay. Bahut sara pyar, aap unko khub sara sneh hai, bachcho. तो आप लोगों को क्या जानना है, क्या आप उनके मन में क्या विचार है, कैसा है, तो आप उसे पूछ सकते हैं। हाँ, यस, एनीबडी कैन गो एंड आस्क द क्वेश्चन। यस, शैल स्टार्ट योगा। यस, कम ऑन योगा, कम प्लीज। As we have been taught recently in our class about you, knowing that you have faced so many challenges socially, would you like to give us message on that and describe in brief so that we can also overcome the society challenges? Thank you, ma'am. Okay. Social taboos are there, but actually आपको ये सब इस तरीके से हमें सोशल टैबूज को पार करना है, तो उसको हमें पहले तो कॉन्फिडेंस जो है वो हमें जो भी हमारे इर्द गिर्द है, जैसे हमारे पेरेंट्स हैं और हमारे जो भी गांव के लोग हैं, जो सोसाइटी के लोग हैं, उनको एक कॉन्फिडेंस में लेना होना चाहिए, ऐसा मैं समझती हूँ। और वो मैं करती थी, मैं कोई भी ऐसा कार्य नहीं करती थी जिससे कि मेरे पर थोड़ा सा भी पास ना हो, और मैं काफी एक्टिव रहती थी और काफी काम करती थी पिता, तो इसीलिए अभी भी उनको ऐसा महसूस नहीं होता था कि मैं इवन मैं आई जॉइन पुलिस ऑल्सो एट दैट टाइम ऑल्सो आई वॉज ओनली वुमेन फर्स्ट वुमेन इन द जीडी कार्ड। और द गवर्नमेंट इटसेल्फ दे वर प्लानिंग टू हैव माय फिजिकल स्टैंडर्ड वुमेन फिजिकल स्टैंडर्ड ट्रेनिंग कोर्स, बट व्हेन दे प्रिपेयर बिफोर दैट आई कंप्लीटेड माय कोर्स एंड I was doing better with my colleague men. In fact, I remember very much when I joined police, and my first day of the training, they were already doing 3 months advance ahead me. They were already they were already there, but I joined in between. So my first training, my first period was to have a 8 miles running, 8 miles. So I was wearing formal uniform. I was wearing proper uniform of running.
So, but somehow I achieved, and they were very much worried how whether I will be able to complete or not. And after five, my male ladies were behind me. I was ahead them, you know. And other training also, I used to not only complete, I used to do better than them. So it is, I think, a state of mind as being a girl, you can do or you can't do, you can do everything. And the social taboos are there, you know why? Because of the security of a girl, and that always there. It is always there because we have been in our country, the Britishes came and Mughals came, so that was there. So people were very much always conscious about their daughter's security. That is true, and I respect that, you know. Yeah. Thank you very much, ma'am. Thank you very much, madam. Now I ask some of the students from Haryana to interact with you. I can see one girl is sitting. मैं एक लड़की को देख रही हूँ, एक पैर पे पैर रखे ना बैठे. कोई भी स्टूडेंट्स? ये बस जिसके बाल छोटे हैं, वो एक पैर पे पैर रखे बैठे हैं. ठीक है, मैं गलती से देखा था. एनीवे, एक पैर पे पैर रख करके कभी नहीं बैठना बच्चों, ठीक है? एनी क्वेश्चन? नाम बताइए अपना. मेरा नाम प्रिया नाम. क्या नाम है आपका? प्रिया. हाँ? प्रिया. प्रिया. हाँ प्रिया, घबराओ मत. ये तो बहुत ही अच्छा प्रश्न किया आपने बेटा. एक अलग से मेरी थोड़ी स्पेशल फीलिंग थी, क्योंकि मेरे लिए हिमालय पूजनीय है और क्लाइंब करना मेरा इतना ज्यादा मकसद नहीं था, लेकिन जैसे ही मैं वहां पहुंची तो एक अलग तरह की अनुभूति हुई जो शब्दों में बयान नहीं कर सकती हूँ. और एक डेढ़ फिट मैंने बल्कि छोड़ दिया था. उसी वक्त एक मन में भाव आया कि हिमालय, मैं प्रकृति को भगवान मानती हूँ, है ना? और ये तो हिमालय उसका एक हिस्सा है, तो मैं इसके मतलब पैर इसके ऊपर रखना ऊंची चोटी पे, तो मुझे लगा कि नहीं, मुझे थोड़ा सा इसको रिस्पेक्ट करने के लिए मैंने एक डेढ़ फुट बल्कि दो फुट के करीब छोड़ दिया था. और उसी वक्त मेरे अंदर एक अलग तरह की फीलिंग आती है कि इसके आगे क्या. और मैं कुछ समय के लिए एक शून्यता के भाव में चली गई थी. क्लियर माय सेंसेस, मैं जो लीडर हमारे वॉकी टॉकी में उन्होंने कॉल आया, तो मैंने क्लियर माय सेंसेस उनसे मैंने बात की, तो मैंने अपने आप को पाया कि मेरे घुटने टिके हुए हैं और मेरा माथा ने स्पर्श किया हुआ है एवरेस्ट की चोटी को. मेरे अभी भी रोंगटे खड़े हो जाते जब मैं याद करती हूँ मन को. और क्योंकि हमारे प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति जी ने हमें वो दिया था राष्ट्रीय ध्वज, उसको फहराने के लिए वो ध्वज फहराया, तो ध्वज फहराते समय एक अलग तरह की फीलिंग आती है, एक राष्ट्र की फीलिंग आती है कि वाओ, आई एम कैरिंग माय ट्राइकलर ऑन टॉप ऑफ द वर्ल्ड. पर एट द सेम टाइम मैंने क्या किया, उस झंडे को मैंने नीचे वहां छोड़ा नहीं, उसको मैं वापस लेके आ गई. मेरे मन में एक भाव आया कि पता नहीं ये यहाँ छोड़ दूंगी तो फहराता रहेगा, लेकिन कहीं हवा आई और गिर गया, किसी के पैरों के नीचे जाएगा, क्या जाएगा. तो ऐसा पहली बार हुआ था कि मैं वापस लेकर
Thank you very much, madam. Now, someone from boy, please. Anybody? Come. Good morning, ma'am. It's a pleasure to talk with you. Ma'am, I want to ask that when you climbed the mountain a second time and you made the world record, so what was the feeling that you made the world record and climbed the mountain a second time? Actually, I didn't know that I'm going to make world record. But for me, I'm a bit different. I never took it as a... मुझे बहुत एक्साइटमेंट नहीं होता है सच. मैंने एक ऐसे ही ठीक है मैंने क्लाइम किया. कुछ लोगों ने कहा तुमने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है. तो फॉर मी हिमालयाज आर डिफरेंट इनफैक्ट. तो मैं उनके सामने हिमालयाज को छोटा नहीं करना चाहती कभी भी. एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बात नहीं करती थी. लोग कहते हैं वो कहा लोगों ने, लेकिन मुझे नॉर्मल फील हुआ. मुझे तो सबसे अच्छा लगा कि मैं हिमालय के साथ में हूँ. और क्योंकि वहां पे ना बेटा मैंने एक चीज लिखी है, व्हेन यू अप्रोच द हिमालय विद अ सेंस ऑफ ब्रेवडो इट विल नेवर पार्डन यू. नेचर कभी भी आपको माफ नहीं करेगा. इफ यू अप्रोच द नेचर और हिमालय विद द सेंस ऑफ ह्यूमैनिटी इट विल ब्लेस यू एज यू डिजर्व. तो हमेशा आपको वो ब्लेस करेगा. इसलिए हमेशा ना बच्चों जीवन में वो चीजें हैं जो मैंने सीखी अपने जिंदगी में बहुत इम्पोर्टेंट है. जब हम बहुत तर्क करते हैं तो हम किसी भी जीव और निर्जीव चीज के साथ को पेश कर उसके साथ में हम पेश आते हैं. तो यदि उसको हम तर्क के साथ बहुत ज्यादा देखेंगे तो हमें कुतर्क मिलेगा. अगर हमको समाधान चाहिए तो उस चाहे वो टेबल है चाहे कुर्सी है चाहे कोई इंसान है जानवर है कुछ भी है, यदि हम श्रद्धा विश्वास के साथ उसको देखते हैं तो आपको समाधान मिल जाएगा. यदि आपको ज्ञान चाहिए तो आप समर्पित हो जाइए, है ना. तो इसलिए मैंने हिमालय को समर्पण भाव से देखा. Thanks a lot, madam. Actually, we have here our senior most teacher, Mr. Iswankar. Iswankar sir, and he is a principal in charge of our class. And definitely, he came here to witness our class. What is going on here, actually? And he is very humble and polite towards everybody. And he has interest also to see you. That's why he came here, madam. Madam, Manorama Sinha se aapki kabhi mulaqat ho gayi? हो जाएगी. आप मैं आ जाऊंगी. अभी कहाँ है आपका स्कूल? ये एग्जैक्टली कहाँ पर है ये वर्धमान में? हम तो वर्धा है महाराष्ट्र में. मैं वो बात नहीं कर रहा हूँ. अनुरिमा सिन्हा है जिसके दो पैर रायबरेली में कटने के बाद भी एवरेस्ट उसने ये किया था, सबमिट किया था. उनसे आपकी मुलाकात हुई कभी? नहीं मुलाकात हुई. मुलाकात नहीं हुई. दोनों पैर कटने के बाद भी उन्होंने एवरेस्ट सबमिट किया था? नहीं ठीक है. Thanks a lot, sir. Thank you very much, madam. Madam, actually we are three English teachers. Mr. Anirudh Sakarkade, he is our head of the department, senior teacher. Namaste. Nice to see you. Namaste. And Mr. Vivek Kodu. Nice to see you, ma'am. It was a pleasant surprise for me. But today I am going to get a chance to meet you. And we all teach class 9 and we all teach your lesson every year. Yes. अगर आप उनके सभी प्रश्न पूरे हो गए तो मैं करूँ? यस मैम प्लीज. ये बच्चे और भी पूछना चाहते तो पूछिए बच्चे. यस प्लीज. पहले बच्चे पूछ ले, कोई दिक्कत नहीं है. पार्डन, did your climbing Mount Everest change perspective of people around? Yes, definitely, Babu. They have a lot of belief in you, you know.
like a lot of girls and boys, they have like the parents started allowing the higher education, especially in Haryana, the girls, you know. अभी तो काफी कुछ चेंज हो गया है, काफी कुछ चेंज हुआ है, फीलिंग चेंज हुई कि मुझे लोग सोचते थे कि नहीं क्लाइंबिंग बाहर जाएंगे तो कुछ ठीक नहीं होगा, कैसे होगा, लोग काफी सिक्योरिटी के लिए भी चिंतित थे और साथ में बड़ी लड़की हो रही है, शादी करना है, वही लोग जो काफी वो करते थे और एक वही उसने क्लाइंब की तो पूरा गांव का गांव उठ करके एयरपोर्ट पे आया मुझे रिसीव करने के लिए, तो उनके मन में काफी एक बहुत स्नेह भरा वो था, माहौल था वहां पर, ऐसे चेंज हुआ है, सम्मान ही नहीं बल्कि अलग से भावना से उन्होंने मुझे देखा। आइडल मैं हमेशा हिमालय को ही मैं आइडल कह रही हूँ क्योंकि वो एक ज्ञान का खजाना है, उसमें भी एक मेरा आइडल जैसा यही मेरी प्रेरणा भी रही है जीवन की। जी जी बीच में आवाज थोड़ी ब्रेक हो रही है क्या? अगर आपने माउंट एवरेस्ट में क्लाइंबिंग नहीं की होती तो आप दूसरा करियर कौन सा चूज करते? यस आप कहते ना प्रारब्ध पहले भयो जन्म पाछे, यस अब यस जन्म मृत्यु लाभ आदि संविधान है ना, तो देखिए मैंने तो करियर के हिसाब से भी नहीं चुना इसको, ये एक मेरी फीलिंग थी कि मैं वो हिमालय गांव से थी और गांव में हमारे यहाँ एक फोटो देखती थी मैं, वो थी एवरेस्ट नहीं हिमालय और वहां पर पीछे में और शिव पार्वती का फोटो देखती थी शिव परिवार, तो मुझे ये हमेशा लगता था कि ये इस दुनिया का हिस्सा नहीं है, ये हिमालय कोई स्वर्ग है और एक्चुअली स्वर्ग है वो, हम सोचते थे हमारे इस दुनिया का हिस्सा नहीं है। फिर जब मैं बड़ी हुई तो जब मैं कॉलेज में गई और वहां से मुझे कॉन्फिडेंस हुआ कि मुझे वहां के अरावलीज में मैं गई तो वहां पे मैंने कुछ लोगों को क्लाइंबिंग करते हुए देखा, तो फिर मैंने पूछा ये क्या है, उन्होंने बताया कि माउंटेनिंग है वो क्या होता है, फिर उन्होंने बताया कि कैसे हिमालय के बारे में बताया वो बर्फ से ढके हुए पहाड़, तो मैं कहती शिव पार्वती रहते वहां से भी होंगे वो थोड़ा सा उनको अजीब भी लगा होगा, लेकिन मेरे अंदर मन में यही भाव थे कि वहां पर एक बहुत सुंदर सी जगह होगी, मैं उसको देखने गई और वो एक अलग रूप था। तो ऐसे ही आपके जीवन में कोई ना कोई इंस्टिंक्ट, हम तो मैंने ऐसा कुछ बहुत पहले से ही नहीं सोचा था कि मुझे ये होना चाहिए वो होना चाहिए। हाँ एक चीज है मैं आपसे बताना चाहूंगी बच्चों कि स्वस्थ रहने का मेरा हमेशा रहता है, मैं स्वस्थ रहूं और ये बात मैं कहना भी चाहूंगी, आप लोगों का पहला एम जो है वो स्वस्थ होना चाहिए, जो मानव का स्वभाव है ना वो है खोज करना, अगर आप स्वस्थ रहेंगे तो स्वस्थ खोज करेंगे, तो इसलिए यदि आप स्वस्थ हैं, आपका सारा कंसंट्रेशन और स्वास्थ्य के ऊपर है तो आपको अपने आप ही गाइडेंस मिल जाएगी कि आपको क्या करना है, तो मेरे लिए मुझे लगता है कि उस वक्त मैं हमेशा स्वास्थ्य की बात सोचती थी और रहती थी, तो मेरे लिए ये आगे दूसरा कोई ऐसा कुछ मैंने सोचा नहीं कि हाँ मैं इसके लिए भी नहीं सोचा था क्या कि मैं यहाँ तक इतने आगे तक आ जाऊंगी।
नमस्ते मैम। मैम मेरा नाम दिनेश है, मैं हरियाणा से हूँ। मैं जानना चाहता हूँ जब आप हिमालय श्रृंखला पे चले थे तब आप में डर तो लग रहा होगा आपको, और उतरते वक्त आप में क्या जरूर था वो जानना चाहता हूँ। उतरते समय ज्यादा डर लगता है बेटा, जाते समय तो लगता ही है, उतरते समय। इसीलिए मैंने लिखा भी, हे हिमालय तेरे कितने रूप, छन छन में तू बदले अपने रूप। कभी तो तू इतना सुंदर लगता है, कभी तू इतना भयानक। हे हिमालय तेरे कितने रूप, छन छन में तू बदले रूप। अभी अभी तो आज से मंगा रहे, अभी अभी किसी वहां पर जब मौसम खराब होता है तो हाँ, अभी तुम्हारा चेहरा ठीक से दिख रहा है। जब मौसम खराब होता है तो बेटा वहां पर बहुत तूफान इतना जबरदस्त उठता है, तो इसीलिए हमें उससे शिक्षा ये मिलती है कि हम अपने अपने टेंट में घुस जाते हैं, हम उस प्रकृति का, उस तूफान का हम सामना नहीं करते हैं। हम उस तूफान में अगर बीच में अड़ गए तो एक अलग विषय है, लेकिन अगर आप नहीं वो हुए, फंसे नहीं है, और आप ऑलरेडी आगा है, ऑलरेडी ये है कि हाँ अब मौसम खराब होने वाला है, तो हम निकलते नहीं है, हम टेंट के अंदर है। तो मैम इसलिए हमेशा नेचर को रिस्पेक्ट करना चाहिए, उसके उससे हमें लड़ना नहीं चाहिए। मैं हमेशा कहती हूँ कि हमें किसी से लड़ना नहीं चाहिए, अपने आप में भी वो नहीं करना चाहिए ना? आपका बचपन से तो ये सपना होगा नहीं, तो आपको नेचर से कब प्यार हुआ थी, मुझे माउंट एवरेस्ट पे चढ़ना है, कब आपको? एक्चुअली मैंने आपको मैं बता रही, बचपन से ऐसे गांव बच्चा होता है, गांव के स्कूल में पढ़ती थी, 10 किलोमीटर 11 किलोमीटर पैदल जाना आना यही करती थी, ठीक है। और गांव के बच्चे का तो कहां इतना सब कुछ, आजकल जो नेट है सब कुछ है ना, तो वो अच्छा भी था, एक भोलापन सा था। हम लोग जो इनोसेंट थे ना, कि हमारे मन में कोई ज्यादा आशाएं नहीं थी। जब हम बहुत ज्यादा आशाएं रख लेते हैं ना, तो कई बार वो नुकसान भी देती है, क्योंकि हम अपने उसके ऊपर उतनी मेहनत करते नहीं है। सपने तो हम बहुत बड़े बड़े पाल लेते हैं, सपने हमेशा छोटे होने चाहिए, और एक छोटे सपने से ऊपर बड़े सपने ग्रेजुअली, क्योंकि बहुत बड़ा सपना पाल करके फिर हम उसके अकॉर्डिंग मेहनत नहीं करते तो हमें कहीं ना कहीं फ्रस्ट्रेशन या तो अपना मेहनती होना चाहिए। मैं मेहनती शुरू से ही थी, उसके बावजूद भी मैं बहुत बड़ा सपना नहीं पाती थी बेटा। लेकिन हाँ, ये जब 86 में मैं पहली बार मैंने हिमालय को देखा, तो हिमालय के अंदर एक बहुत आकर्षण है, एक जैसे चुंबकीय शक्ति है वहां पर, जो अपनी तरफ आकर्षित करती है। और वो था, मुझे लगता है क्योंकि मेरे मन में हमेशा शांति मुझे बहुत पसंद है, शांत वातावरण, वो मेरा पहला अंदर से कहते ना, वो सबसे प्रिय है। और वो ही शांत वातावरण था जो मुझे, और वहां की जो प्राकृतिक सौंदर्य, मैं ऐसे तो इकोनॉमिक्स पढ़ी हूँ, पेंटिंग मेरी हॉबी रही है, वो कहीं ना कहीं जब प्राकृतिक सौंदर्य को और वो शांति को जब दोनों को मैं मिलाती थी, तो मुझे वहां एक दिव्यता का एहसास होता था। आई यूज़ टू फील डिवाइन वाइब्रेशन ओवर देयर, ऐसा लगता था कि there's some divinity over there। तो वो एक मुझे आकर्षण हुआ। 86 में मैंने पहली बार जब हिमालय देखा, बर्फ से ढके हुए पहाड़ देखा। जी जी, जी थैंक यू। आपकी आपका चेहरा नहीं दिखाई दे रहा। आइडिया मुझे बिल्कुल भी नहीं आया। मुझे तो बल्कि लोगों ने कहा कि ये तो बहुत नाजुक सी है। मैंने पहली बार, पहला दिन था मेरा ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में, उन्होंने मुझे देखा कि ये तो बहुत नाजुक सी पतली दुबली है और ये कहाँ क्लाइम करेगी, है ना। और मेरा मेडिकली अनफिट भी घोषित कर दिया गया था मुझे, क्योंकि मेरे लंग्स बहुत छोटे हैं
और वहाँ तो सारा प्राणवायु का ही काम है, लंग्स अच्छे खासे होने चाहिए, ठीक है। ऊपर से मैं अंडरवेट थी तो, लेकिन मेरा एक ऐसा वो था कि मन में कि मैंने जो जिसकी वजह से मैं आई थी, मेरा छोटा सा सपना था कि हिमालय देखना है, बर्फ से ढके हुए पहाड़ देखने। तो मैं इंस्टीट्यूट में आई तो वो मैंने देख लिए थे, वो चारों तरफ मतलब वो हिमालय से निकल हुआ था। तो मैंने कहा मेरा तो सपना हुआ पूरा, संतोष चुपचाप है, क्योंकि मुझे ना ये नहीं कर रहा था, मैं मन से नहीं हारी थी, कहते मन के हारे हारे मन के जीते नहीं। तो मुझे ना उनकी बातें कि डिमोलाइज नहीं हुई मैं, कि उन्होंने कहा कि ये तो बहुत नाजुक से दो चार दिन बाद चली जाएगी, तो क्योंकि बहुत बड़ा सपना हम देखते हैं ना, तो किसी ने कुछ कहा तो प्रभावित होने लगते हैं। तो मैंने प्रभावित नहीं हुई और मैंने तो सिर्फ हिमालय में रहना है, अपने एक महीने की फीस नहीं जमा है, अब जो टीचर कहे उसको फॉलो करो तो वही मैंने फॉलो किया। और मैं टीचर्स मुझे बहुत पसंद करने लगे, क्योंकि मेरा व्यवहार और मेरा कॉम्पिटिशन का माइंड में नहीं था कि मैं किसी को पीछे करके और आगे जाने की भाव एटीट्यूड नहीं था मेरा, मेरा एटीट्यूड था कि सबको कैसे मैं मदद करूँ, छोटी थी। लेकिन इसलिए मैं कभी फ्रस्ट्रेट कि मैं किसी को पीछे और मुझे बहुत बड़ा आगे बनना है, क्योंकि वहां पर मैंने देखा काफी बच्चे ग्रेड के पीछे जाते थे कि हमें ग्रेड मिले और अच्छा ग्रेड मिले, और मुझे कोई ग्रेड का कोई ज्ञान भी नहीं था, ना ही मैं इतना ज्यादा ग्रेड के ऊपर ध्यान नहीं देती। मैं ये देखी कि मैं रोजाना जो टीचर्स कह रहे उस पर मैं सही कर रही हूँ, जो टीचर्स कह रहे उसको मालूम है, वो एक मेरा हमेशा रहता था। तो इसलिए टीचर्स ने बहुत सम्मान बहुत स्नेह दिया मुझे, मेरे टीचर्स ने मुझे बहुत प्यार देते थे, मुझे वो संभालते थे बहुत। उन्होंने कहा कि उसके बाद कुछ समय के बाद मुझे लीडर बना दिया आपकी टीम का, और फिर कहने लगे ये तो एवरेस्ट मटेरियल है, तो तभी भी मुझे नहीं पता था वो क्या होता है। मैंने कहा क्या होता है वो एवरेस्ट मटेरियल मैं ज्यादा बातें भी नहीं करती थी। और एक बहुत बड़ा वो था कि हमारा एक फॉर्म होता है उसमें फीडबैक लेते हैं, तो उसमें काफी ट्रेनर्स ने खूब सारी शिकायतें लिख के भेजी थी, लिखा था तभी ट्रेनिंग में ऑलमोस्ट, मेरी कोई शिकायत नहीं थी मैं कभी किसी से कोई शिकायत ही नहीं करती थी, जो मैं ये सब मिलकर के मुझे हमारे टीचर्स ने चूज किया कि ये एवरेस्ट में जा सकती है। जी जी एनी इंसिडेंट ऑफ योर लाइफ दैट मेड योर डिटरमिनेशन इवन मोर स्ट्रॉन्गर? हाँ, ऐसे तो मेरे लाइफ में बहुत सारे हैं, सभी के लाइफ में होते हैं, और वो था जब 11 मई 1993 जब मैं दोबारा क्लाइंब करके नीचे आ रही थी, मौसम अचानक खराब हो गया, और इतना खराब हो गया था कि मेरी जो टीम थी वो नीचे आने के लिए तैयार नहीं हो रही थी। मैंने उनको काफी कहा कि हम लोग क्लाइंब कर चुके हैं नीचे चलिए, हम साउथ पोल में थे, तो उन्होंने कहा हवा इतनी तेज है कि हमें नीचे जाने का एकदम नहीं हो पा रहा है, और हमारे वॉकी टॉकी काम नहीं कर रहा था कि मैं नीचे से हेल्प मंगा लूं। तो फिर मैंने क्या किया कि रिस्क लिया और काफी बर्फ बोरे में भरी और उनके टेंट के सामने रखा, और उनको कहा कि बर्फ को पिघाल करके पीते रहना, क्योंकि वो बाहर नहीं निकल रहे हैं तो इसका मतलब बर्फ की प्यास लगेगी, तो पानी कैसे वो करेंगे, तो इसलिए बर्फ उनके पास लगी तो हम पीते रहेंगे तो ऑक्सीजन लेवल उनका ठीक रहेगा, उनके अंदर नमी डिहाइड्रेशन नहीं होता, कई बार डिहाइड्रेशन से मर जाते हैं। तो उसके बाद मैं जब नीचे आई आने लगी तो 20 मिनट के बाद ही तूफान था, वहां पे भी काफी तूफान था, लेकिन और तूफान बढ़ गया और मुझे उठा के फेंक दिया हवा ने, और इस तरीके से हवा ने फेंका कि मैं चौथी बार जब मेरा फॉल हुआ 180 की स्पीड ना भी गई, देखो कार बोलकर के कभी देखो 120 की स्पीड में कार चल रही तो क्या हालत होती है, तो छतें उड़ जाती है। मनाली में कोठी गांव है वहां पे कहते हैं अगर 120 की स्पीड है छतें उड़ जाती है। खैर मैं उड़ रही थी लिटरली, मुझे फेंका जा रहा था, हवा ने फेंक दिया था मुझे, और चौथा फॉल हुआ तो मुझे लगा कि मेरे हाथ जब फ्रॉस्टबाइट होने लग गए
मेरे हाथ बिल्कुल उससे ही हो गए और उसी वक्त मैंने कहा कि शायद अब मैं नहीं बच पाऊंगी। एक पल भर के लिए लगा मुझे, फिर मेरे माता पिता का चेहरा मेरे सामने आ चुका था। तब मैंने कहा कि नहीं, तुम जिंदा हो अभी, जब तक तुम जिंदा हो तुम्हें बचने की कोशिश करनी है। और फिर मैंने एक अंदर से एक साहस भरा और मैं साइंस का प्रयोग किया यहाँ पे, जैसे हवा आई मैं उसी के मतलब आप में घूमी और एक सेफ जगह पर जा करके मैंने फेंका अपने आप को। तो वहाँ पर फिर मुझे मैं क्रॉल करके नीचे कैंप में गई और वहाँ भी जाकर मैंने इन्फॉर्म किया कि जल्दी से जल्दी टीम जाए और ऊपर उनको बचा के ले आए। फिर वो लोग टीम गई, उनको बचा के लाए, लेकिन वहीं पे फिर मेरे डॉक्टर्स थे ब्रिटिश और अमेरिका के डॉक्टर, उन्होंने मेरे हाथ देखे, उन्होंने कहा कि ये हाथ नहीं बचेंगे, आपके हाथ कट जाएंगे। फिर यहाँ पे मैं कहूँगी बेटा, कभी भी मॉरल अप होना चाहिए आप लोगों का। मैं कहूँगी कि डॉक्टर से ज्यादा मैं जान रही थी कि मेरे हाथ नहीं बच सकते हैं, क्योंकि मेरे हाथों में बहुत ज्यादा सेंस रहा ही नहीं था। उसके बावजूद भी मैंने अपने मन में एक विश्वास भरा, मैंने कहा नहीं मेरे हाथ बच जाएंगे, इतना ही एक शब्द कहना था। बच्चों याद रखना, जब टीचर्स पढ़ाते हैं उसको ध्यान से सुनना चाहिए, वो कब आपका आपका जीवनदार बन जाएगा। और वो मेरे लिए बना, मेरे टीचर्स ने पढ़ा था, वो मैंने ध्यान से सुना था उसी को और मैंने अप्लाई किया वहां पर। हमारे टीचर्स ने पढ़ाया था कि हाई एल्टीट्यूड सिकनेस जब होती है तो बेस्ट मेडिसिन टू कम डाउन, नीचे आओ। तो मैंने वही निर्णय लिया कि मुझे नीचे जाना है तो मेरे हाथ बच जाएंगे। तो सभी लोगों ने कहा कि नहीं, तुम्हारी हालत इतनी खराब है कि तुम कैसे चल पाओगे। और नीचे जाने का मतलब बेस कैंप हमें मतलब 100 लेडर्स पार करने और एक लेडर की चौड़ाई एक फुट और लंबाई 20 फुट है, 30 फुट है, कोई 15 फुट, कोई 5 फुट के है, ऐसे अलग अलग लेडर होते। तो वो लेडर ना क्रवासिस होते हैं, बर्फ की दरारें होती है, उस पर लगाए जाते हैं हमारे रास्ते खोलने के लिए। तो खैर मैं कैसे न कैसे हिम्मत करके आई वॉज वेरी वेल डिटरमाइंड कि नहीं मुझे जाना ही जाना है। और मैंने फिर अपने हाथों में एल्बो, क्योंकि ये हाथ रस्सी कोई दूसरा मदद भी नहीं कर सकता है, तो मैंने खुद एल्बो में खोलूंगा और बहुत ही संयम से रिदम के साथ में मैंने वो लेटर्स क्रॉस किए और फाइनली मैं पहुंची वहां पर बेस कैंप में। तुम्हारी डॉक्टर रीटा पटेल ने मेरे हाथ देखे, उन्होंने कहा कि हाथ मैं बहुत गंभीर स्थिति में है और रोने लग गई हूँ, इनका आप रोइए मत, मेरे हाथ बच जाए। मैं बार बार यही कह रही थी मेरे हाथ बच जाएंगे, इवन जानते हुए भी कि मेरी हालत खराब है हाथों की, उसके बाद भी मैं अपने आप को ये कह रही थी कि नहीं मेरे हाथ बच जाएंगे। तो कैसे साइंस का प्रयोग हुआ है यहाँ पर देखिए, उन्होंने कहा कि हेलीकॉप्टर मंगाया जाए, क्योंकि हेलीकॉप्टर नहीं पाऊंगी क्योंकि हेलीकॉप्टर लैंड नहीं कर पाया था। और तो मैं पैदल जाऊंगी, 5-6 घंटा इंतजार करूंगी, रात के 2 बजे मैं पैदल चलूंगी। और मैं लगातार 4 दिन के रास्ते को, जहां से मुझे फ्लाइट मिलनी थी, 4 दिन के रास्ते को पैदल लगातार 23 घंटे में चलती रही, 23 घंटा में चलती रही। और मुझे लगभग मुझे 5-7 घंटे के बाद मुझे पता चल गया था कि मेरे हाथ बच जाएंगे। अभी यहाँ पे बड़ा साइंस का प्रयोग हुआ, कैसे, अगर मैं सोचती कि मेरे हाथ खराब हो गए तो मेरे हार्मोन्स नकारात्मक बनते। आज भी वो डॉक्टर देखते हैं तो कहते हैं कि ये हाथ कैसे बचे आपने, वह हैरान हो गए। जब मैं जापान गई, जापान के इंजीनियर इकट्ठे हुए थे वहां पर, तो उन्होंने जब मेरे हाथ देखे तो उन्होंने कहा ये कैसे हो सकता है स्मेरिक। और उन्होंने जब देखा कि ये हाथ, तो उन्होंने ऑक्सीमीटर लगाया जो आजकल बड़ा फेमस है ना, उन दिनों 95 में वो ऑक्सीजन लेवल नापने के लिए, तो मेरा ऑक्सीजन सेचुरेशन सबसे ज्यादा पाया गया। अब यहाँ बड़ा कंट्राडिक्टी है, मेरे लंग्स छोटे, मेडिकली अनफिट कर रखा था मुझे तो, और इसकी ऑक्सीजन सेचुरेशन मेरा ज्यादा कैसे। अब यहाँ पर जो मैं समझ पाई हूँ वो ये था कि मैं सुबह जल्दी उठती हूँ और वो बचपन से ही मैं उठती थी,
सुबह जब जल्दी उठते हैं तो हमारे लंग्स अलग से फंक्शन करते हैं अंदर. हमारा जो लंग्स का एक्टिव होते हैं वो फ्रॉम 3 to 5. हमारे लंग्स बहुत ज्यादा एक्टिव होते हैं. अगर आप 5 बजे के बाद उठ रहे हैं तो आपका ऑक्सीजन लेवल उतना अच्छा नहीं होगा. जो मैं 3 बजे से मैं बचपन में जब माँ बाप के साथ रहती थी तब तो 3 और 4 के बीच में वो लोग उठते तो मेरी रात उठ जाती. उसके बाद मैं हॉस्टल में गई तो हॉस्टल में भी मैं और जल्दी उठने लगी. मैं 3 बजे उठ जाती थी क्योंकि मुझे पढ़ाई करनी होती थी. हिंदी मीडियम स्कूल से थी. आई इम्प्रूव माई इंग्लिश. कैसे मैंने इंग्लिश को इम्प्रूव किया इस तरीके से अपने आप ही. तो ये एक दूसरा मैं शांत रहती थी. बहुत बहुत शांत भाव की थी. क्रोध नहीं करती थी. गुस्सा नहीं करती थी. तो उससे भी क्या हमारा ब्लड सर्कुलेशन ठीक रहता है. ब्लड सर्कुलेशन ठीक रहता है तो आपका ऑक्सीजन सेचुरेशन अच्छा रहता है. और एक सुबह का जल्दी उठना. हम कई बार सोचते हैं कि हमें कोई नोट नहीं कर रहा होता है. एक्चुअली मेरा अच्छा ट्रेनिंग में अच्छा नंबर लेने का कारण यही भी था कि वहां पे एक ग्रुप भैया तो वो इन्फॉर्म करते थे. सब लोग को चाय देकर के उठाया जाता था और मैं क्योंकि चाय नहीं पीती थी मैं 3 बजे उठ जाती थी. और मैं खूब भैया को उठाती थी जाकर के वो चाय चढ़ा के वो पानी चढ़ा करके सो जाते थे. तो मैं कहती थी कि भैया पानी उबल रहा है ये बंद कर दीजिए गैस को. तो कहने का मतलब ये है कि हम कई बार कैसे ऑक्सीजन लेवल आपका काम करता है. आज मैं 10 उंगलियों के साथ में हूँ और मुझे सही दिशा मिल रही थी. जब आपका ऑक्सीजन काम करता है ठीक से और जब आप सकारात्मक होते हैं तो आपको दिशा सही मिल रही होती है. यदि मैं घबराती और नकारात्मक होती तो मैं हेलीकॉप्टर मांगती. नहीं मेरे लिए हेलीकॉप्टर ले आओ. और अगर हेलीकॉप्टर मुझे उठा लेता उस वक्त तो मैंने ऐसा सोचा नहीं था. उस वक्त तो मैंने ऐसा सोचा कि हेलीकॉप्टर लैंड नहीं कर पाया तो मौसम खराब हो गया तो कम से कम मैं पैदल तो जा सकती हूँ. उस वक्त ऐसा सोचा. पर ये सही डायरेक्शन थी. अगर हेलीकॉप्टर मुझे उठा भी लेता तो फिर मेरे हाथ नहीं बचते. मेरे हाथ क्यों बचे? क्योंकि मैं पैदल चली. पैदल चलने से क्या हुआ? ब्लड सर्कुलेशन एक तो मेरा सकारात्मक तो था ही था और पैदल चलने से क्या हुआ कि आप ब्लड सर्कुलेशन बहुत हुआ तो उससे टिश्यूज रिवाइव होने लग गया. तो ये सारा एक खेल था पूरा डिटर्मिनेशन का. हमेशा सकारात्मक सोचो. नकारात्मक से कुछ हासिल होने वाला नहीं है. आपके सामने कितना भी नकारात्मक सा आके खड़ी हो जाए ना तभी भी कहो कहना शुरू करो. शब्दों में बहुत शक्ति होती है. आपको पता है इस जबान के 2 काम होते हैं. इस जबान के ना 2 काम होते हैं. एक होता है शब्द जो हम बोले जो सोचे. एक होता है स्वाद. यदि हम जीवन में बहुत ज्यादा स्वाद में जिएंगे और अधिक और अनाप शनाप बोलेंगे तो वहीं पे बचा हो गया. इसलिए अगर स्वाद में ज्यादा नहीं रहे तो स्वस्थ रहेंगे. यदि हम अनाप शनाप नहीं बोलेंगे तो भी हम स्वस्थ रहेंगे. ठीक है ना? तो ये है. उनका चिंता थी कि मुझे कहीं चोट ना लग जाए कैसे किस तरीके से. तो मैं एक्चुअली हॉस्टल में रहती थी. वहीं से चली गई थी. पर आई हैव रिटन अ लेटर टू माय फादर कि मैं स्वस्थ अपना ख्याल रखूंगी आप चिंता मत कीजिए. तो ऐसे मैनेज किया मैंने. और मैंने फीस जो थी पैसे मैंने अपने मेरी किताबों के पैसे थे. एक और चीज शेयर कर रही जो आजकल बता देती थी. पहले मैं कभी किसी को बताती नहीं थी. वो ये था क्योंकि आजकल बच्चे जो है ना बहुत सारे चिप्स कुरकुरे खाने लगते हैं और बहुत अनावश्यक चीजें खाते हैं. मैंने तो बेटा लोग सोचते हैं कि मैं एवरेस्ट क्लाइंब कर रही हूँ उस अचीवमेंट को देखते हैं लेकिन उसके पीछे में जो संघर्ष था उसके पीछे का जो तपस्या थी उसको नहीं देखते हैं. हमको याद अभी भी हॉस्टल में जब हम रहते थे तो मैंने हमारी लड़कियां हमें भी ले जाती थी हॉस्टल से बाहर. बाहर जो थड़ी होती ना जो ये बेचते हैं तो कुछ खाने पीने की चीजें तो मैं उनके साथ
नहीं जाती थी, जबरदस्ती फिर लेके जाती थी, तो मैं कभी कभी चली जाती थी वॉक करने के लिए, तो वो लोग मुझे कहते थे कि ये तुम्हें खाओ, तो मैं कहती थी कि नहीं नहीं मुझे नहीं खाना, हॉस्टल में तो खाना बना हुआ है। तो फिर वो बोलते थे कि नहीं हम लोग पैसा देंगे, कहते नहीं नहीं पैसा मेरे पास भी है, तुम्हारा पैसा मेरा पैसा है, क्यों मैं फिजूल इसको वेस्ट करूं। और पर उनको पता नहीं था, मैंने किसी को बताया नहीं था कि ये पैसा मेरे लिए कितना इम्पोर्टेंट है, माउंटेनिंग के लिए जो मैं फीस जमा कर रही हूँ और वो सब चीजों के लिए। फिर और क्या होता था ना कि बेटा हॉस्टल में आते थे फिर जाके मेट्रो से झगड़ा करते थे कि खाना टेस्टी नहीं बना, पेट तो भरा होता था उनका तो खाने को फेंकने लगते थे। फिर हम मैं और पंडित जी खुद थे हमारे चौकीदार, हम लड़के को करते थे और हम जाके झुग्गी झोपड़ी में बांट के आ जाते थे खाना, तुमको नहीं खाना तो मत खाओ, खाने को फेंको मत खाओ से कहो। तो ये सब चीजें होता था। खैर एनीवे, बल्कि मैंने कई बार उपवास किया है, एक दिन मैं भोजन करती थी एक दिन नहीं करती थी ताकि मेरा मैस फीस कम आए और मैं उस पैसे को बचा करके वहां पर उसके लिए भी, मुझे 500 रुपए तो मैंने जोड़ लिए फीस के लिए और 500 रुपए मुझे ट्रैवल के लिए भी चाहिए। तो इस तरीके से बहुत अच्छी परिवार से थी, बढ़ती तो परिवार से थी, लेकिन स्टूडेंट को स्टूडेंट होता है ना और उनके पास हिसाब से रहना चाहिए नहीं ये सब आप। जी जी कोई भी प्रॉब्लम हो ना उसको हल करना भी, तो मैंने पहले बताया ना बेटा, हम जितना विश्वास ही भगवान है, मैंने भगवान को पता क्या कहा है, विश्वास और सही कर्म, सही कर्म ही हमारे भगवान है। देखिए बेटा हम कई बार गलत कर्म करके मंदिर जाते हैं है ना, तो मंदिर हमें नहीं बचा सकता, ना ही हमें हमारे माता पिता बचा सकते हैं, ना ही हमारे गुरु बचा सकते हैं, हमको ये दिशा दे सकते हैं। मंदिर में भी जाएंगे ना तो मंदिर दिशा देने के लिए है, वो एक बहुत बड़ा इंजीनियर है, तो मंदिर हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, ठीक है ना। आप वहां जाएंगे तो वहां पर सिर्फ आपको एक सकारात्मक वाइब्रेशन होती है और हम बड़े विश्वास श्रद्धा भाव के साथ जाते हैं तो कोई और वहीं पर वो रिलीज करते हैं। उसी तरीके से हमारे जो पूज्य है उनके टीचर्स के सामने अगर आप समर्पित होकर रहेंगे, बहुत ही अपने टीचर्स का आदर करेंगे, तो वो जो दिशा देते हैं उस दिशा को मानना जरूरी है, वैसे ही अपने पेरेंट्स। तो ये क्या है, अगर आपको दिशा देते हैं तो उस दिशा को मानना चाहिए, वो ही हमारे लिए हमारे सही कर्मों का सही कर्म ही हमें बता देते हैं। अब आप बोलोगे कि ये अगर ये लोग नहीं बचा सकते तो कौन बचाएगा, ये दिशा देने के लिए है, हमें बचाएगा तो हमारे अच्छे कर्म ही हमें बचा सकते हैं, या अच्छे कर्म ही हमें आगे ले जा सकते हैं और वही हमारा समस्या का हल है। क्योंकि जब हम सकारात्मक होते हैं और अपने मन को ये कहते नहीं है मैं सोच सकता हूँ नहीं कर सकते, आप इतना तो कहिए, आप जैसे ही आप कहेंगे ये मेरे लिए डिफिकल्ट है तो हमारे शरीर में एक भय पैदा होता है, जब भय पैदा होता है तो वो कहीं ना कहीं हमारे खून को गाढ़ा करता है, जब हमारा खून गाढ़ा हो जाता है तो हमारा सर्कुलेशन उतना अच्छा नहीं होता, जब सर्कुलेशन अच्छा नहीं होता तो हमारे क्या होता है कि ऑक्सीजन लेवल उतना अच्छा नहीं होता हमारा, जब ऑक्सीजन लेवल अच्छा नहीं होता तो हमारे फिर वो आगे हमें काम करने में दिक्कत होती है, वो समस्या को हल करने में दिक्कत होती है। और ये एक जरूरी है, मैं आप मुझे पता नहीं लेकिन ऐसा जो बहुत प्रचलन में है बेटा, लहसुन प्याज अदरक ये औषधि है, इसको औषधि के रूप में इस्तेमाल करना चाहिए और रेगुलर इसको नहीं ग्रहण करना चाहिए, जैसे नॉनवेज भी है, क्योंकि ये सभी चीजें क्या है हमारे नॉनवेज लहसुन प्याज के बने का नहीं, और ये क्या है कि हमारे शरीर में गैस पैदा करता है, डाइजेस्ट होता नहीं टाइम से, और लहसुन प्याज भी अगर इसको अदरक है, जैसे अदरक को अगर पका लिया किसी भी रूप में बॉइल कर दिया तो वही अदरक जो है हमारे लिए भोजन बन जाती है, और वही अदरक को यदि कच्चा खाया यदि उसकी जरूरत है तो वही हमारे लिए अमृत होती है, ठीक है। तो इसीलिए कभी भी लहसुन प्याज अदरक को खाते हैं तो हमारा गैस बनती है,
और गैस बनने से कि हमारे थॉट प्रोसेस में स्लो हो जाता है, हमारा एक्शन स्लो हो जाता है। इसीलिए मैंने एक बार ही मैं विद्यालय थी तो मैंने वहां पर ये बात रखी थी कि, और मैंने हिसाब लगवाया था, आप लोगों को पता है टूथपेस्ट और कारण है, आप लोग टूथपेस्ट आप लोगों को सरकार की तरफ से फ्री मिलता है, मैं सही बोल रही हूँ? तो ये एक आवश्यक चीज है बेटा, आपके कैंपस में नीम की दातुन है, नींबू के छिलके हैं, अगर नीम की दातुन रोजाना नहीं करते तो नींबू के छिलके मैं टूथपेस्ट इस्तेमाल नहीं करती हूँ। तो इससे क्या है कि हमारा 50 रुपया पर मंथ इंटू 12 मंथ्स इंटू हाउ मेनी स्टूडेंट्स यू हैव, यानी लैक्स ना, काफी लाख बच्चे हैं। हमने हिसाब लगाया था उस वक्त 22 करोड़ रुपए के करीब खर्च हो रहा है हर महीने, और जो कि हमें स्लाइवा को सुखा देता है, फ्लोराइड्स होता है जो हमारे अंदर के सिस्टम को खराब करता है। तो ये 22 करोड़ रुपया आपको पता कितना बड़ा पैसा है ये देश के लिए, और ये पैसे से क्या है आप लोग खुद कोई अलग से ट्रेनिंग या भारत दर्शन के लिए जा सकते हैं। आप खुद लिखिए सरकार को एक बार। मैंने एक और हिसाब लगवाया था कि लेसन, मैं शिक्षक गण से आग्रह करूंगी जरूर इस बात का विचार किया जाए, और ये हमारे बच्चों को बीमार कर रही है, टूथपेस्ट भी बीमार कर रहा है और प्याज अदरक भी बीमार कर रहा है, क्योंकि लहसुन प्याज अदरक जो है वो एक औषधि है, औषधि को रोजाना नहीं लिया जाता। हमने हिसाब लगाया था कम से कम 55 करोड़ रुपया एवरी ईयर लहसुन प्याज पे खर्च हो रहा है आपका, आप बताइए 77 करोड़ रुपया, यदि आप इसको 50 करोड़ ही लगा दीजिए, कम से कम भी लगाइए 50 करोड़ रुपया, आपको पता है कितना बड़ा पैसा होता है। आप इस पैसे को आप लोग बहुत बड़ा रेवोल्यूशन ला सकते इस पैसे से, नवोदय विद्यालय स्कूल हिमालय जाए, जैसे हम लोग जाते थे लेके जाते थे मनाली आते थे ना आप लोग, इतना अच्छा एक ट्रेनिंग होता है, तो वो कुछ ही बच्चों को चुन लेते थे। इतनी आपके 77 करोड़ में मैं कहती हूँ कि पूरा स्कूल पूरे सभी बच्चे कर लेंगे इसको अगर पूरे, और आपकी चिप्स कुरकुरे करे, मैंने हिसाब लगाया था बच्चों से पूछा था, वो बच्चे चिप्स कुरकुरे बहुत खाते हैं, ये गाँव के स्कूल है, गाँव में इनकी फीस नहीं लगती है इसलिए कि गांव में उनकी इकोनॉमिक कंडीशन तो अच्छा नहीं होता है। तो वही बच्चे अगर बच्चों स्कूल खाएंगे तो वो भी, हमने बच्चों से पूछा था तो किसी ने कहा मैं 50 रुपए का खा जाता हूँ, किसी ने कहा मैं एक पैकेट खाता हूँ, दो पैकेट, हिसाब लगवाया। तो अगर आप 1000 रुपए में लगाते 500 रुपए में लगाते हो इंटू एवरी डे एवरी मंथ कितना पैसा हो गया, इसीलिए और उससे हमारा नुकसान हो रहा है। अगर हम चिप्स कुरकुरे खाते हैं तो हमारे अंदर एक अलग तरह की बीमारी होती है, एक अलग तरह का हमारा माइंड को स्लो करता है। ये आप देख जो हम जैसे हम एक ग्लास में है, एक ग्लास है उसमें शुद्ध जल डालेंगे तो वह शुद्ध जल ही बाहर आएगा ना, यदि हमने उसके अंदर गलत चीज डाला, ये शरीर एक ग्लास के समान है, इसमें जो गलत चीज डालेंगे गलत ही आएगा, हमारे थॉट्स नकारात्मक, इसलिए बच्चे नकारात्मक हो रहे हैं, काफी बच्चे इतने डिप्रेशन में चले जाते हैं क्योंकि वो हमारा खान पान हमारा गैस बनता है, हमारा बच्चा स्लो अपना स्लाइवा, हमारा पता स्लाइवा 65% स्लाइवा की वजह से हम सुरक्षित रहते हैं, स्वस्थ रहते हैं। तो ये है बेटा, ये ध्यान रखना विषय है इस देश का, ठीक है? आप सरकार को लिखिए इस बात के लिए कि हमें ये नहीं चाहिए, इसकी जगह इस पैसे से हम घूमेंगे, हमें पूरा भारत दर्शन करना है, स्पेशली हिमालय चाहिए, हिमालय में क्या ज्ञान छुपा हुआ है, ठीक है? मेरा क्लियर नहीं था, क्या था क्वेश्चन? Whom do you dedicate your success? What are you doing today? Or to whom I should dedicate? Of course, the blessings of my mother and father and grandmother. Actually, उन्होंने मुझे बहुत स्नेह दिया, मेरे पिताजी के घर का ख्याल थी मैं। तो बच्चों को जो प्यार देते हैं ना, तो बच्चों के अंदर ही कॉन्फिडेंस डेवलप होता है, और वो कॉन्फिडेंस मेरे अंदर था। और एक बात और कहूंगी, मैं डरती नहीं थी, मैं शांत रहती थी, है ना, लेकिन अपने व्यवहार को जुड़ी, मेरा व्यवहार ही मुझे आगे लेके गया। यदि आपका व्यवहार
टेम्परामेंट अच्छा है तो वो जीवन में बहुत आगे ले जाएगा बेटा। अगर टेम्परामेंट थोड़ा सा भी जो बैलेंस है, तो कितने भी इंटेलिजेंट है आप, कितना भी इंटेलिजेंसी है, वो आपके काम नहीं आएगी। आप अगर टेम्परामेंट अच्छा है, आपका बैलेंस है, तो वही इंटेलिजेंट होता है इंसान, वही बुद्धिजीवी होता है, बुद्धिमान होता है, वाइज है। अब मेरा समय का जल्दी उठना आपका क्लियर नहीं है, क्वेश्चन क्लियर नहीं है, कहीं कुछ ब्रेक हो रहा है। Why I choose a mountaineering? Oh, I have not chosen. This is out of curiosity. Mountaineering, climb करना है या mountaineer बनना है, ये मेरे teachers ने मेरे अंदर वो देखा। Initially, I have not gone to become a mountaineer. Initially, I have gone to see the mountains, hills, वो हिमालयस कैसे लगते हैं। और वहीं से मेरे teachers ने actually वो किया, ये बहुत अच्छी है और ये बहुत अच्छा कर सकती है। नमस्कार मैडम, ऑन बिहाफ ऑफ जवाहर नवोदय विद्यालय वर्धा, वी आर एक्सट्रीमली ग्रेटफुल फॉर योर नाइस इंस्पिरेशनल टॉक विद अवर चिल्ड्रन। मैडम, वी हैव बीन टीचिंग दिस लेसन फॉर लास्ट मेनी इयर्स, बट इट वॉज ओनली अ रूटीन टीचिंग। दिस टाइम इट इज लिविंग, and living is real learning. So I think today our children have learnt a lot from your inspirational answers and your personality, madam. I must say, itna achieve karne ke baad bhi you have retained your originality and your Indianness, jo hamara bhartiya ek astitva hai, aur jo spirituality aapne batayi bachchon ko, hum teachers kabhi nahi padha pate, madam. So we are extremely grateful, and on behalf of this class and our school, we are extremely grateful, madam. अध्यात्म की परिभाषा मैं बच्चों में साझा करना चाहूंगी अभी तो सभी को। अध्यात्म क्या है? बहुत सिंपल है कि जो भी प्रकृति ने हमें दिया है उसको सही से सजाए रखना है। हमारा प्रकृति ने हमारा अच्छा व्यवहार या अच्छी जो चीजें दी है उसको संभाल के रखना है, वही एक्चुअली स्पिरिचुअलिटी है। हमें अच्छा व्यवहार, अच्छे कर्म करना है, हमें गलत चीजों का प्रयोग नहीं करना है। हम हमारे पास में हर इंसान के पास इतनी बड़ी ताकत है कि वो अपने आप को संभाल ले, बस वो अपने आप, कहते ना हनुमान चालीसा पढ़ते ना, आपन देश संभारो कामे तीनों लोग हाँपते काबो। तो जब तक आप अपने आप को नहीं संभालेंगे तो अच्छी अच्छी कंडीशन में भी बुरी कंडीशन भी। अब हम कई बार कहते हैं हमारे किस्मत में ऐसा क्यों है, वो सारा कुछ ही हमारे कर्मों से ही होता है। इसलिए मेरे प्यारे बच्चों, मैं आप लोगों को एक बात कहूंगी कि लाइफ में एक बार जरूर, मैं आपको फिर आग्रह करती हूँ कि हिमालय जाना है या कोई भी उद्देश्य आपका एक एम है, उसमें एक जिज्ञासा के रूप में आप नाम कमाने के पीछे ना जाए। यदि हम नाम कमाने के पीछे जाएंगे तो क्या होगा कि हमें कहीं ना कहीं अगर नाम नहीं होता तो हम फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे। हमें ज्ञान के पीछे जाना है, हमें जिज्ञासा, हम कैसे जान सकते हैं, खोज कैसे कर सकते हैं, और शुद्ध खोज अपने आप को स्वस्थ रखें। हमें क्या लेना चाहिए, क्या नहीं लेना चाहिए, हम क्या भोजन ग्रहण कर रहे हैं, उसके गुण तत्व को जानना जरूरी है। हम केवल खाए जाते हैं, हमको ये नहीं पता होता इस गुण तत्व क्या है। तरीके से हम कौन से कपड़े पहन रहे हैं, उस कपड़े का क्या हमारी प्रकृति, हमारी पृथ्वी माँ, ये तो डैमेज नहीं हो रही है क्योंकि हम बहुत सारे केमिकल में चले गए हैं। इसीलिए बच्चों, आप लोग हैं जो केमिकल से बाहर निकाल सकते हैं, वही अध्यात्म है। जो केमिकल इस्तेमाल करेगा वो अध्यात्म नहीं है। बहुत बहुत ढेर सारा स्नेह, और मैं जब भी आऊंगी वर्धा उधर की तरफ, मैं विजिट करूंगी। रवि कांत जी के लिए स्पेशल हमारी ओर से थैंक यू और आपके ब्लेसिंग्स, क्योंकि रवि है इसीलिए हम लोग आपसे मिल पाए मैडम। हां, उन्होंने बहुत कोशिश की। रवि, मैं तो ऐसी चिंता किया, यदि मेरा नवोदय विद्यालय से, क्योंकि मैं खुद गांव से हूँ तो इसलिए नवोदय विद्यालय से मेरा इतना स्नेह रहता है, कोई मुझे कहे ना कहे, और मैं अचानक जो है
अगर सपोज मैं लखनऊ में गई हूँ तो मैं लखनऊ में देखूंगी, अगर कोई नवोदय विद्यालय स्कूल रास्ते से गुजर रही हूँ तो मैं अपनी गाड़ी रोकूंगी और अंदर जाऊंगी, प्रिंसिपल से बात करूंगी। इससे क्या फायदा करते हैं चीज के लिए, क्योंकि मैं कभी कुछ चाहती नहीं हूँ, मैं जाऊँ और बच्चों से इंटरेक्ट करूँ और बच्चों से मिलूँ बस, क्योंकि इन बच्चों का सपना होता है कि कोई लोग सोच नहीं सकते कोई ऐसे। मैंने ऐसे ही आपके बहुत सारे स्कूल विजिट किए, कभी भी ऐसा नहीं कि मुझे कोई लालच है, मैं पैसा तो ले भी नहीं हूँ कहीं से भी कुछ भी मेरा मल्टीनेशनल कंपनी और वेदर इट इज स्कूल गवर्नमेंट स्कूल गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन आई जस्ट डू फ्री ऑफ कॉस्ट एंड दैट इज माई एम कि भाई लोग जो है एक सही और बच्चे एक ध्यान रखना अध्यात्म ही एक मात्र सॉल्यूशन है, संस्कृति ही एकमात्र सॉल्यूशन है, संस्कृति के बिना कल्चर है ना अनकल्चर हो जाएंगे, तो अगर आप कल्चर में रहेंगे तो आपको खुद को प्रोटेक्ट कर लेंगे और आप चारों तरफ लोगों को प्रोटेक्ट करेंगे, ठीक है। मैडम सिंपलिसिटी इज योर ग्रेटेस्ट क्वालिटी और आपने हमारे बच्चों को बहुत इंस्पायर किया कि इतना अचीव करने के बाद भी इतना हम्बल और सिंपल रहना है, ये सबसे बड़ा लेसन मैडम। थैंक यू वेरी मच, इट वॉज वेरी नाइस मीटिंग यू। थैंक यू मैडम।